अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अर्शिन और आज हम बनाएंगे चीज कॉर्न टोस्ट। उसके लिए सबसे पहले हम 1 टेबलस्पून बटर हीट करेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून मैदा, मैदे को हमने हल्का सा 2 मिनट के लिए रोस्ट कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे 250 ml मिल्क और इसे इस तरह कंटिन्यूसली मिक्स करते रहेंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे इसे बॉईल आने तक का इस तरह मिक्स करते हुए कुक करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं हो। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाएगा हम फ्लेम स्लो कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीज। यहाँ मैंने 2 क्यूब चीज के ली हूं। आपको इसमें जितना चीज ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। और अब चीज मेल्ट होने तक हम इसे कुक करेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, 2 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 1 टीस्पून मिक्स हर्ब्स या ऑरिगेनो आप ऐड कर लो अगर आपके पास मिक्स हर्ब्स नहीं है। देखिए अच्छी तरह मिक्स हो गया है और ये जो सॉस है ये काफी थिक हो गया है। तो अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और फिर इसके बाद हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। और ये रूम टेम्परेचर पे आ गया तो अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप बॉइल्ड कॉर्न, 1 लार्ज ऑनियन चॉप्ड, 1 लार्ज कैप्सिकम चॉप्ड और ये है 2 to 3 टेबल स्पून चॉप्ड कोरिएंडर। इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे। देखिए अब हमारी जो फिलिंग है, हमको जो टोस्ट में फिल करना है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम आपको इसे ब्रेड्स में फिल करके बताएंगे। अब हम इसे ब्रेड स्लाइसेस में इस तरह से फिल कर लेंगे। इसी तरह देखिए मैंने सारे ब्रेड्स पे ये फिलिंग लगा ली हूँ और अब हम इसे अवन में बेक करने के लिए डाल देंगे। जब तक इसका जो ये ब्रेड है, ब्रेड एकदम से क्रिस्पी हो जाएगा तब हम अवन बंद कर देंगे। और अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप इसे हल्का हल्का तवे पे भी टोस्ट कर सकते हैं। चीज कॉर्न टोस्ट अब सर्व करने के लिए रेडी है।